हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइज आज आपको मैं एक वेस्टीज का जो हमारा प्रोडक्ट है कंडीशनर, उसके हेयर कंडीशनर, उसके बारे में आज आपको फुल इन्फॉर्मेशन बताऊंगा। सो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल पर क्लिक कर देना, जिससे एक बार कोई न्यू वीडियो बनाऊंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। अगर गाइस किसी और टॉपिक के बारे में अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, हम उस वीडियो को बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। गाइस इस वीडियो में आपको मैं ये बताऊँगा कि इस प्रोडक्ट को यूज कैसे करना है, गाइस इसका क्या क्या बेनिफिट है, कितनी क्वांटिटी है और इसकी क्या प्राइस है। गाइस इसमें आपको सब कुछ बताऊंगा। गाइस बिना स्किप कर हमारी वीडियो देखना। और गाइस हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम देख लेते हैं कितने ग्राम का है। 75 ग्राम्स का आता है। अगर गाइस इसकी क्वांटिटी की बात करें, 75 ग्राम इसकी क्वांटिटी आती है, जिन्हें हमें 185 रुपये का मिल जाता है। गाइस जो हम फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं, वैसे मैं आपको बता चुका हूँ, साइड में मैंने लिख रखा है, फ्लिपकार्ट से आप इसे बाय कर सकते हैं। और गाइस अब देखते हैं यूज़ कैसे करना है। गाइस आप इसे शैम्पू करके, हम शैम्पू जैसे सिंपल शैम्पू से बाल धोते हैं उसे धो सकते हैं। गाइस उसके बाद थोड़ा सा कंडीशन लेना है। उसका कंडीशन अपने नीचे जो बाल होते हैं उनमें लगाएं। गाइस जो हमारे रूट होते हैं, जड़ें होती हैं, उनमें ना लगाएं, क्योंकि गाइस हमारे उनमें प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए हम गाइस सिर्फ बालों में लगाएं। और गाइस सिर्फ 2-3 मिनट के बाद उसे धो लें, क्योंकि गाइस 2-3 मिनट के बाद धो दें उसे। और गाइस अच्छे से बाल धोएं, क्योंकि जब तक कंडीशन हमारा ख़त्म नहीं होगा तब तक हमें बाल छोड़ने नहीं है। हमें कंडीशन धोते रहना जब तक हमारे बालों में से बिल्कुल कंडीशन हट नहीं जाता है। गाइस के बेनिफिट्स देख लेते हैं। गाइस के बेनिफिट्स हैं जैसे कि हमारे बाल ज़्यादा झड़ते हो, हमारे बाल शाइनी नहीं है, सॉफ्ट नहीं है। गाइस हमारे बालों को सॉफ्ट बना देता है, बहुत अच्छी शाइन देता है। और गाइस हमारे ज़्यादा बाल झड़ने लगते हैं, उन्हें रोकने की बहुत कोशिश करता है। और गाइस जैसे हमारे जो सभी बालों के लिए हमारे ये है, हमें इसे कैसे बालों में कर सकते हैं। और गाइस यहाँ पे कर्ली जो बाल होते हैं, अगर वैसे टाइप के अगर आपके बाल है, अगर आप हमारे हेयर को स्ट्रेट करना चाहते हैं, सो गाइस आप हेयर कंडीशनर का यूज करें, उससे आपको धीरे धीरे रिजल्ट अच्छा दिखने लग जाएगा। कैसी वीडियो में आपको मैंने सब कुछ बता दिया। कुछ रह गया हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। गाइस मिलते हैं वीडियो में, बाय दोस्तों। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलो। गाइस अगर किसी और टॉपिक के बारे में वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और गाइस मिलते हैं वीडियो में, बाय दोस्तों। टेक केयर, अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। और थैंक यू, अपने इतना अच्छा सपोर्ट कर रहे हैं उस लिए।